चलो जी, अभी जो मुकाबला है वो है, एक साइड है फारम ये महिंद्रा 585 DI और दूसरी साइड है स्वराज 855। तो देखते हैं दोनों में से कौन सा जीतता है, क्या सीन रहेगा। भाई स्वराज को जो पहला राउंड है वो भाई महिंद्रा जीत चुका है, तो अभी साइड चेंज कर रहे हैं, अभी देखेंगे क्या सीन रहेगा। तो अभी आ रहा है भाई स्वराज साइड चेंज करके, और ड्राइवर भी चेंज है, तो देखेंगे क्या सीन रहेगा। सामना बहुत करना पड़ रहा है उनको, लास्ट बार देखते हैं। अब की बार स्वराज जीतेगा, कन्फर्म है ये। रोक लो, रोक लो, अरे रोक लो। दोबारा लो भाई, दोबारा लो, दोबारा लो ये राउंड। जीत गया भाई स्वराज। अभी लास्ट राउंड और, एक राउंड और करना पड़ेगा। एक राउंड और होगा, इस राउंड में जो विजेता रहेगा वही विनर होगा। भाई साइड में, साइड में। रेस दे, रेस दे। एक राउंड और होगा भाई, मान नहीं रहे हैं। हाँ एक राउंड और होगा।
तरीके से हार गया भाई स्वराज।